अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या आप देव कामत ड्रिल मशीन के बारे में जानना चाहते हैं जो इतनी गहरी खुदाई के काम आती है? क्या आप तेल और गैस तलाश करने वाली ऑयल रिग के बारे में जानना चाहते हैं? क्या आप ये भी जानना चाहते हैं कि ऑयल रिग के कितने हिस्से होते हैं और ये कैसे काम करती है? तो हमारे साथ रहिएगा। आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके, आप मज़े से वीडियो देख सकें। अल्लाह ताला हमारा हामी और नासिर हो। अगर आप ज़हीन हैं तो फिर इन सवालात के जवाबात भी दीजिएगा। क्या चीन के लोग तेल का कुआं खोदने के लिए बांस का इस्तेमाल करते थे? क्या तेल चट्टानों के नीचे पाया जाता है? क्या एक बैरल तेल 42 गैलन या 159 लीटर के बराबर होता है? क्या ड्रिल मशीन का अहम तरीन हिस्सा है? क्या ऑयल प्लेटफॉर्म समंदर में वाक़या है? अगर आप वाकई ज़हीन हैं तो फिर इन सवालात के जवाबात दीजिएगा। ऑयल रिग बहुत मुफीद एक अहम ईजाद है। इसके ज़रिए मुमकिन हुआ कि इंसान ज़ेरे ज़मीन चट्टानों में मौजूद तेलो गैस निकाल सकते हैं। गैस तेल की वजह से तरक्की का पहिया चल पड़ा, लेकिन ऑयल रिग में काम करने वालों को कई ख़तरात का सामना करना पड़ता है। बाज़ औक़ात हादसत की वजह से मुलाज़मिन हलाक भी हो जाते हैं। हमें ऑयल रिग में अपनी जिम्मेदारियां निभाने वालों को बहादुरी को सलाम करना चाहिए। ऑयल रिग काम कैसे करती है? जब ऑयल रिग तमीर हो जाए तो अब तेल का कुआं खोदने का मरहला आ जाता है। माहिरीन पहले से तयशुदा पर ड्रिल मशीन के ज़रिए सुराख करने का काम शुरू करते हैं। ये सुराख 12 सेंटीमीटर तक 1 मीटर कतर का होता है। जब सुराख खासी गहराई तक पहुंच जाए तो काम रोककर इसके अंदर केसिंग पाइप डाला जाता है। इस तरह मिट्टी और पत्थर गिरकर सुराख बंद नहीं कर पाते। जब केसिंग पाइप सुराख में अच्छी तरह जम जाए तो मज़ीद नीचे खुदाई शुरू हो जाती है। सुराख की खुदाई के दौरान जो मिट्टी पत्थर वगैरह निकलें वो एक पंप के ज़रिए ऊपर पहुंच जाते हैं। गहराई में जाने की खातर ड्रिल मशीन में नए पाइप लगते हैं। आमतौर पर 4-5 मराहल पर एक सुराख की खुदाई मुकम्मल होती है। हर मरहले में ड्रिल मशीन का पाइप पतला हो जाता है ताकि गहराई तक सुराख खोदने में आसानी रहे। आखिरकार ड्रिल मशीन ज़ेरे ज़मीन हज़ारों फुट नीचे इस मुकाम तक पहुंच जाती है जहां तेल गैस का ज़ख़ीरा होता है। अमूमन इसका तब पता चलता है जब तेल मिली हुई मिट्टी बाहर निकलने लग जाती है। जब सुराख मुकम्मल हो जाए तो इसके ऊपर तेल का बहाव कंट्रोल करने वाली मशीनें और पंप नस्ब किए जाते हैं। पंप की मदद से तेल निकालने का आगाज़ होता है। मशीनों ही के ज़रिए तय किया जाता है कि एक वक्त में कितना तेल निकालना होता है। आज तेल और गैस हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा हैं। हमारी गाड़ियाँ और बेशुमार मशीनें तेल से चलती हैं। गैस की मदद से हम खाने पकाते हैं। अल्लाह ताला की ये दोनों नेमतें हमारे बहुत काम आती हैं। तेल और गैस ज़मीन के हज़ारों फुट नीचे मौजूदा चट्टानों से निकलते हैं। इन्हें निकालने के लिए बड़ी मेहनत करना पड़ती है। जिस जगह तेल या गैस दरियाफ़त हो वहाँ इन्हें निकालने के लिए कई मशीनें और आलात एक इमारती ढांचे की शक्ल में नस्ब होते हैं। ये इमारती ढांचा ऑयल रिग कहलाता है। इसको तेल का कुआं भी कहते हैं। दुनिया में तेल के कुएँ पहली बार चीन में 347 में खोदे गए। चीन के लोग ज़मीन में सुराख करने के लिए बांस इस्तेमाल करते थे। बांस के सिरे पर नुकीले फौलादी टुकड़े लगे होते हैं ताकि वो मिट्टी को और पत्थर तोड़कर सुराख कर सकें। चीन के लोग समंदरी पानी उबालने के लिए तेल को काम में लाते। जब पानी उबल कर उठता तो इन्हें नमक हासिल हो जाता। अरब साइंसदान भी तेल की खूबियों से वाकिफ़ थे। इससे मुख्तलिफ तजर्बात में इस्तेमाल करते 19वीं सदी से खुदाई या ड्रिलिंग के ज़रिए जदीद तरीक़ों से तेल और गैस को निकाला जाने लगा।
ख़ास तौर पर अरब ममालिक में जगह जगह ऑयल रिग नज़र आने लगी जहां बहुत ज़्यादा तेल निकलता है। क्या आप जानते हैं कि तेल की खोज कैसे की जाती है? तेल या खाम पेट्रोल ज़मीन की 500 से 30,000 फुट तक गहराई में पाया जाता है। ये चट्टानों के अंदर बंद होता है। ज़माना कदीम में रवाज था कि जिस जगह तेल रिस्क कर बाहर निकल आता है वहाँ कुआं खोद लिया जाता। रफ्ता रफ्ता चट्टानों से तेल निकालने के लिए मशीनें और आलात ईजाद हो गए। आज पाकिस्तान समेत दुनिया के सभी ममालिक में अर्जियात दान मुख्तलिफ साइंसदान और तरीक़ों और आलात से ज़ेर ज़मीन तेल गैस के ज़खायर तलाश करते हैं। कुआं कैसे खोदा जाता है? जब किसी इलाके में तेल दरियाफ़त हो जाए तो सबसे पहले वो जगह साफ़ की जाती है। झाड़ियाँ पौधे वगैरह काटे जाते हैं, वहाँ सड़कें बनती हैं। खुदाई करते वक्त पानी दरकार होता है। अगर इलाके में पानी नायाब हो तो वहाँ पहले पानी का कुआं खोदा जाता है। जब इलाका साफ़ हो जाए तो वहाँ सड़कों के ज़रिए छोटी बड़ी मशीनें आलात लाए जाते हैं ताकि ऑयल रिग ज़मीन की जा सके। ऑयल रिग मुकम्मल होते ही कुआं खोदने का अमल शुरू हो जाता है। एक तहकीक भी इसके बारे में है। 1900 में इंसान दुनिया भर में खोदे हुए तेल के कुओं से 1.5 करोड़ बैरल तेल निकाल रहा था। एक बैरल तेल 42 गैलन या तकरीबन 159 लीटर के बराबर होता है। आज दुनिया के कई ममालिक में सैकड़ों ऑयल रिग काम कर रही हैं। इनसे हर साल 30 अरब बैरल तेल निकाला जाता है। इस तेल ने दौरे जदीद की मशीनी ज़िंदगी को रवां दवा रखा हुआ है। ऑयल रिग के हिस्से। एक ऑयल रिग के कई हिस्से होते हैं। इसकी अहम हिस्सों का तारुफ दर्ज झैल है। डायरेक्ट खंबा नुमा ये हिस्सादार एक क्रेन की तरह काम करता है। इसी के ज़रिए खुदाई की भारी भरकम मशीनों को उठाया और रखा जाता है। ड्रैग की मदद से सुराख खोदना बिल्कुल आसान होता है। ड्रिल मशीन ये ऑयल रिग का अहम तरीन हिस्सा है। ड्रिल मशीन एक छोटे पाइप, ड्रिल स्प्रिंग, बड़े और वजनी पाइप, ड्रिल कॉलर और खुदाई करने के वाले हिस्से ड्रिल बट पर मुश्तमिल होता है। ड्रिल मशीनों पर पाइपों के ज़रिए ऊपर नीचे हरकत करती है। ड्रिल बट मशीन का अहम हिस्सा है क्योंकि इसी से ज़मीन में सुराख किया जाता है। ड्रिल बट नहायत ही मजबूत धात मसलन स्टील, कोबाल्ट, टंगस्टन और हीरे से बनाई जाती है। ऑयल रिग में सुराख करने वाली ड्रिल बट आम तौर पर टंगस्टन धात से बनती है। ये ड्रिल बट सख्त से सख्त पत्थर तोड़कर सुराख करने का काम जारी रखती है। इंजन और जनरेटर। ऑयल रिग में बड़े बड़े डीजल इंजन लगे होते हैं जो बड़े बड़े जनरेटर को चलाते हैं जो ऑयल रिग को बिजली फराहम करते हैं। सारी मशीनें इसी बिजली के ज़रिए चलती हैं। केसिंग। जब ज़ेर ज़मीन सुराख खासी दूर तक खोद लिया जाए तो इसमें कंक्रीट का बना हुआ पाइप डाला जाता है। मकसद ये होता है कि सुराख को मिट्टी या पत्थर ना भर सके। पाइप के इर्द गिर्द सीमेंट डाला जाता है ताकि वो अपनी जगह पर पुख्ता हो जाए। ये पाइप केसिंग कहलाता है। इस पाइप के ज़रिए खोदी की मिट्टी और पत्थर भी बाहर निकाले जाते हैं। पाइप सुराख में अच्छी तरह जम जाए तो मज़ीद नीचे खुदाई शुरू हो जाती है। सुराख की खुदाई के दौरान जो मिट्टी पत्थर वगैरह निकलें वो एक पंप के ज़रिए ऊपर पहुंच जाते हैं। गहराई में जाने की खातर ड्रिल मशीन में नए पाइप लगते हैं। आमतौर पर 4-5 मराहल पर एक सुराख की खुदाई मुकम्मल होती है। हर मरहले में ड्रिल मशीन का पाइप पतला हो जाता है ताकि गहराई तक सुराख खोदने में आसानी रहे। आखिरकार ड्रिल मशीन ज़ेरे ज़मीन हज़ारों फुट नीचे इस मुकाम तक पहुंच जाती है जहां तेल गैस का ज़ख़ीरा होता है। अमूमन इसका पता तब पता चलता है जब तेल मिली हुई मिट्टी बाहर निकलने लग जाती है। जब सुराख मुकम्मल हो जाए तो इसके ऊपर तेल का बहाव कंट्रोल करने वाली मशीनें और पंप नस्ब किए जाते हैं। पंप की मदद से तेल निकालने का आगाज़ होता है। मशीनों ही के ज़रिए तय किया जाता है कि एक वक्त में कितना तेल निकालना होता है। आज तेल और गैस हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा हैं। हमारी गाड़ियाँ और बेशुमार मशीनें तेल से चलती हैं। गैस की मदद से हम खाने पकाते हैं। अल्लाह ताला की ये दोनों नेमतें हमारे बहुत काम आती हैं।
तेल और गैस ज़मीन के हज़ारों फुट नीचे मौजूदा चट्टानों से निकलते हैं। इन्हें निकालने के लिए बड़ी मेहनत करना पड़ती है। जिस जगह तेल या गैस दरियाफ़त हो वहाँ इन्हें निकालने के लिए कई मशीनें और आलात एक इमारती ढांचे की शक्ल में नस्ब होते हैं। ये इमारती ढांचा ऑयल रिग कहलाता है। इसको तेल का कुआं भी कहते हैं। दुनिया में तेल के कुएं पहली बार चीन में 347 में खोदे गए। चीन के लोग ज़मीन में सुराख करने के लिए बांस इस्तेमाल करते थे। बांस के सिरे पर नुकीले फौलादी टुकड़े लगे होते हैं ताकि वो मिट्टी को और पत्थर तोड़कर सुराख कर सकें। चीन के लोग समंदरी पानी उबालने के लिए तेल को काम में लाते। जब पानी उबल कर उठता तो इन्हें नमक हासिल हो जाता। अरब साइंसदान भी तेल की खूबियों से वाकिफ़ थे। इससे मुख्तलिफ तजर्बात में इस्तेमाल करते। 19वीं सदी से खुदाई या ड्रिलिंग के ज़रिए जदीद तरीक़ों से तेल और गैस को निकाला जाने लगा। ख़ास तौर पर अरब ममालिक में जगह जगह ऑयल रिग नज़र आने लगी जहाँ बहुत ज़्यादा तेल निकलता है। क्या आप जानते हैं कि तेल की खोज कैसे की जाती है? तेल या खाम पेट्रोल ज़मीन की 500 से 30,000 फुट तक गहराई में पाया जाता है। ये चट्टानों के अंदर बंद होता है। ज़माना कदीम में रवाज था कि जिस जगह तेल रिस कर बाहर निकल आता है वहाँ कुआं खोद लिया जाता। रफ्ता रफ्ता चट्टानों से तेल निकालने के लिए मशीनें और आलात ईजाद हो गए। आज पाकिस्तान समेत दुनिया के सभी ममालिक में अर्जियात दान मुख्तलिफ साइंसदान और तरीक़ों और आलात से ज़ेर ज़मीन तेल गैस के ज़खायर तलाश करते हैं। कुआं कैसे खोदा जाता है? जब किसी इलाके में तेल दरियाफ़त हो जाए तो सबसे पहले वो जगह साफ़ की जाती है। झाड़ियाँ पौधे वगैरह काटे जाते हैं। वहाँ सड़कें बनती हैं। खुदाई करते वक्त पानी दरकार होता है। अगर इलाके में पानी नायाब हो तो वहाँ पहले पानी का कुआं खोदा जाता है। जब इलाका साफ़ हो जाए तो वहाँ सड़कों के ज़रिए छोटी बड़ी मशीनें आलात लाए जाते हैं ताकि ऑयल रिग ज़मीन की जा सके। ऑयल रिग मुकम्मल होते ही कुआं खोदने का अमल शुरू हो जाता है। एक तहकीक भी इसके बारे में है। 1900 में इंसान दुनिया भर में खोदे हुए तेल के कुओं से 1.5 करोड़ बैरल तेल निकाल रहा था। एक बैरल तेल 42 गैलन या तकरीबन 159 लीटर के बराबर होता है। आज दुनिया के कई ममालिक में सैकड़ों ऑयल रिग काम कर रही हैं। इनसे हर साल 30 अरब बैरल तेल निकाला जाता है। इस तेल ने दौरे जदीद की मशीनी ज़िंदगी को रवां दवा रखा हुआ है। ऑयल रिग के हिस्से एक ऑयल रिग के कई हिस्से होते हैं। इसकी अहम हिस्सों का तारुफ दर्ज झैल है। डायरेक्ट खंबा नुमा ये हिस्सादार एक क्रेन की तरह काम करता है। इसी के ज़रिए खुदाई की भारी भरकम मशीनों को उठाया और रखा जाता है। ड्रैग की मदद से सुराख खोदना बिल्कुल आसान होता है। ड्रिल मशीन ये ऑयल रिग का अहम तरीन हिस्सा है। ड्रिल मशीन एक छोटे पाइप, ड्रिल स्प्रिंग, बड़े और वजनी पाइप, ड्रिल कॉलर और खुदाई करने के वाले हिस्से ड्रिल बट पर मुश्तमिल होता है। ड्रिल मशीनों पर पाइपों के ज़रिए ऊपर नीचे हरकत करती है। ड्रिल बट मशीन का अहम हिस्सा है क्योंकि इसी से ज़मीन में सुराख किया जाता है। ड्रिल बट नहायत ही मजबूत धात मसलन स्टील, कोबाल्ट, टंगस्टन और हीरे से बनाई जाती है। ऑयल रिग में सुराख करने वाली ड्रिल बट आम तौर पर टंगस्टन धात से बनती है। ये ड्रिल बट सख्त से सख्त पत्थर तोड़कर सुराख करने का काम जारी रखती है। इंजन और जनरेटर ऑयल रिग में बड़े बड़े डीजल इंजन लगे होते हैं जो बड़े बड़े जनरेटर को चलाते हैं जो ऑयल रिग को बिजली फराहम करते हैं। सारी मशीनें इसी बिजली के ज़रिए चलती हैं। केसिंग जब ज़ेर ज़मीन सुराख खासी दूर तक खोद लिया जाए तो इसमें कंक्रीट का बना हुआ पाइप डाला जाता है। मकसद ये होता है कि सुराख को मिट्टी या पत्थर ना भर सके। पाइप के इर्द गिर्द सीमेंट डाला जाता है ताकि वो अपनी जगह पर पुख्ता हो जाए। ये पाइप केसिंग कहलाता है। इस पाइप के ज़रिए खोदी गई मिट्टी और पत्थर भी बाहर निकाले जाते हैं। पंप खुदाई के इस निज़ाम में 2 ताकतवर पंप भी होते हैं। एक पंप की मदद से खुदाई होती है और मिट्टी और पत्थर बाहर निकलते हैं। दूसरा पंप ड्रिल मशीनों के पाइपों में पानी फेंकता है ताकि ड्रिल बट को ठंडा रखा जा सके। ड्रिल बट बहुत ज़्यादा गर्म होती है और ये गर्म होने पर ख़राब भी हो सकती है, इसलिए इसको ठंडा रखा जाता है।
ऑयल प्लेटफॉर्म तेल और गैस के ज़खायर खुश्की ही नहीं, समंदरों और दरियाओं के नीचे चट्टानों पर भी वाक़ हैं। पानी के नीचे वाली चट्टानों से तेल गैस निकालने की खातर ख़ास किस्म की ऑयल रिग बनाई जाती है, जिसे ऑयल प्लेटफॉर्म कहा जाता है। ऑयल प्लेटफॉर्म की दो बुनियादी अक़साम हैं। पहली किस्म के ऑयल प्लेटफॉर्म की बुनियादें समंदर की तह में तमीर की जाती हैं। ऐसे ऑयल प्लेटफॉर्म कम गहराई वाले समंदर या दरिया में मिलते हैं। दूसरी किस्म के ऑयल प्लेटफॉर्म पानी की सतह पर तैरते रहते हैं। इनसे पाइप और तारें निकलकर समंदर की तह में जाती हैं, जहां सुराख करने का काम किया जाता है। खुश्की पर मौजूद ऑयल की तरह ऑयल प्लेटफॉर्म भी ड्रिल मशीन ज़ेरे ज़मीन सुराख करती है। फ़र्क बस ये है कि ड्रिल मशीन और दीगर आलात को पानी के नुकसान से बचाने के लिए ख़ास इक़दाम करना पड़ते हैं। समंदर में तैरते हुए ऑयल प्लेटफॉर्म छोटे से शहर होते हैं। वहाँ काम करने वालों को ज़िंदगी की हर शय मुयस्सर होती है, मसलन घर, खुराक और ईंधन वगैरह। हाल ही में पाकिस्तान के सूबे खैबर पख्तूनख्वा में करे के मुकाम पर तेल दरियाफ़त हुआ। तेल के ये ज़खायर इस वक्त दरियाफ़त हुए जब ऑयल रिग की मदद से 5,900 मीटर गहरी खुदाई की गई। माहिरीन का अंदाज़ा है कि तेल के इस कुएं से रोज़ाना 1425 बैरल तेल हासिल हो सकेगा।